लीव लीव का तारुफ शेर जंगल का बादशाह था, लेकिन दूसरे शेरों के बरअक्स लीव इंतहाई सुस्त होने की वजह से जाना जाता था। वो किसी भी चीज़ से ज़्यादा सोना पसंद करता था और अपने ज़्यादातर दिन धूप में गुजारता था। एक दिन, एक बड़े, सायादार दरख्त के नीचे अपनी मामूल की झपकी लेते हुए लीव अचानक एक बहुत बड़ा साथ बेदार हुआ। लीव ने अपनी हिचकियों को रोकने की हर मुमकिन कोशिश की। इसने करीबी नदी से पानी पिया, अपने सर पर खड़ा हो गया और परिंदों से भी जोर से गाने को कहा। लेकिन कोई बात नहीं, हिचकी नहीं रुकेगी। इसके दोस्त एली हाथी ने मशवरा दिया कि लीव अपनी हिचकियों को डराने की कोशिश करे। तो लीव जितना जोर से गरज सकता था, लेकिन उसने हिचकियों को डराने के बजाय जंगल के तमाम जानवरों को डरा दिया। लीव के दोस्त मैक्स बंदर को एक ख्याल आया, शायद आपको इसे हंसने की ज़रूरत है। मैक्स ने मज़ाक़खेज़ चेहरे बनाना शुरू किए और जल्द ही लीव ज़मीन पर लुढ़क रहा था। इतना ज़ोर से हंस रहा था कि वो अपनी हिचकियों के बारे में सब कुछ भूल गया। आखिर में एली हाथी के पास बेहतरीन ख्याल था। उसने एक गहरा सांस लिया और अपने तने से लीव पर पानी का छिड़काव किया। लीव वहीं खड़ा रहा, भीग गया, लेकिन झटका काम कर गया। इसकी हिचकी खत्म हो गई थी। मुझे लगता है कि मुझे अभी कूल डाउन की ज़रूरत है, लीव ने हंसते हुए कहा।